सील कर दिया गया है, लोग बाहर रह रहे हैं, आप लोग यहीं रहते हैं? बिल्कुल। कितना साल से आप? क्योंकि मेरे पैदाइश तो यहीं की है मेरी पापा तो। कितने साल से? मेरे पापा भी यहीं पैदा हुए थे, वो करीब 70-60 साल के आसपास है। अच्छा, यूपी गवर्नमेंट कर रही है कि ये जमीन हमारी है और कब्जा है, मतलब उसको मुफ्त। नहीं नहीं, ये कह ही नहीं सकते ना। दरअसल आप इधर देखिए, ये एनटीपीसी बोल है, ठीक है, और इधर रेलवे है। उसके बाद क्या नाम है, दिल्ली सरकार की रोड है। फिर उसके बाद यूपी इरिगेशन है, ठीक है। तो वहाँ उनकी लैंड है और उन्होंने एक्वायर कर रखी है लैंड अपनी, हद करा हुआ है उन्होंने, दिवाली की हुई है। तो अचानक ही यहाँ पर लैंड इनकी कैसे आ गई, हमें तो यही समझ नहीं आ रहा। अगर दावा कर रहे हैं तो ये अब दिखलाए ना। अब ये रातों रात उन्होंने कागज तैयार करके क्या करा क्या नहीं करा, और हम पे नोटिस चिपका के और हमें घर बेघर कर दिया।